नमस्कार प्रियजनों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज एकादशी के पावन अवसर पर मैंने सोचा आप लोगों के लिए श्याम बाबा का मंगल पाठ लेकर आऊं। उम्मीद करती हूं कि आप लोगों को मेरा पाठ अच्छा लगेगा। उससे पहले अगर आप लोगों को मेरा चैनल अच्छा लगता हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे क्या है कि मुझे भी आगे और भी अच्छे पाठ और भी अच्छा करने के लिए मोटिवेशन मिलता रहे। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूंगी, पाठ को प्रारंभ करते हैं। जय श्री श्याम। श्री श्याम ज्योति मंगल पाठ। प्रथम मनाऊं गणपति, रिद्धि सिद्धि भरतार, चरणों में माँ सरस्वती, वंदन बारंबार। माता पिता का ध्यान धर, गुरु को कर प्रणाम, महिमा गाऊं आपकी मैं ईष्ट देव श्री श्याम। अखंड ज्योति है अपार माया, श्याम देव की परबल छाया। जिसने मंगल पाठ कराया, श्याम धनी की कृपा पाया। दुख संकट भय पास न आते, पल में सारे कलेश काटे। हारे के साथी कहलाते, सारे बिगड़े काम बनाते। सबसे सुंदर सबसे न्यारा, खाटू धाम बना है प्यारा। मंदिर से सौ पग पर बहती, श्याम कुंड की निर्मल धारा। श्याम कुंड की महिमा भारी, प्रकट हुए यहाँ लगता तारी। 21 सीढ़ी उत्तर, जो नहाए कट जाती है विपदा सारी। सोमवती मावस का नहाना, चांदनी बारस पख सुहाना, चांदनी बारस परब सुहाना। ब्रह्म मुहूर्त में उठ के नहाओ, श्याम देव मंदिर फिर जाना। कोड़ी को काया मिल जाती, निर्धन को माया मिल जाती। 2 पीपल है ब्रह्म रूप में, नारी नहा के जल को चढ़ाती। खटवांग नाम का एक था राजा, शिव का पुजारी सीधा सादा। रूपावती में रोज नहाकर शिव शंकर को जल वो चढ़ाता। न्यायपति और धर्म पुजारी, जनता का था वो हितकारी। खुद खेती कर भोग लगाता, संग में रहती उसकी नारी। जनता ने अनुरोध जताया, रानी के संग सन्मुख आया। हार श्रृंगार रहित रानी का, रूप किसी को रास न आया। लाज के मारे वो मुरझाई, हार श्रृंगार की रटन लगाई। मजबूरी वश तब कुबेर से दूत भेज पेटी मंगवाई। सोमवती मावस जब आए, शिव शंकर को जल चढ़ाए। अपने अपने घट को लेकर जल भरने वो दोनों आए। ज्यों ही घट को जल में डुबोया, रानी का घट डूब के खोया। स्वर्ण कलश राजा का बन गया, होना जो था वही तो होया। वर्तमान में खाटू मध्य, वही शिवालय आज विराजे। मंदिर भवन पे सबसे ऊंचे, गणनायक गणराज विराजे। मकराने का भवन निराला, सन्मुख बैठा लीले वाला। गोपीनाथ की छटा निराली, ड्योढ़ी पे अंजनी का लाला। 250 वर्ष की बात पुरानी, सेवा करती एक छत्राणी। नाम नर्मदा सुकुमारी का, श्याम देव की थी दीवानी। श्याम कुंड में रोज नहावे, श्याम देव का दर्शन पावे। श्याम धनी के भोग लगाकर, पीछे जल भर के अन्न खावे। फागुन की फिर बारस आई, खुश हो प्रगटे श्याम बलदाई। वंश तुम्हारा रहेगा सेवक, छत्राणी को बात बताई। गौड़ ब्राह्मण रहे पुजारी, वो ही सेवा का हकदारी। जो मांगोगी वो मैं दूंगा, जो भी मंशा होए तुम्हारी। छत्राणी तब यूं फरमाए, याद करे पर दौड़े आए। आके जो भी हुक्म सुनावे, झूठ कभी ना होने पाए। मंदिर के पश्चिम में प्यारी श्याम बगीची की फुलवारी। रोज नियम से भ्रमण करने आते जहाँ पे श्याम बिहारी। पांडव कुल में अति बलवानी, भीमसेन की सुनो कहानी। नागदेव बासक की कन्या, अहिलवती पहली पटरानी। बर्बरिक बेटा बलकारी, कलयुग का है वो अवतारी। खाटू जिनका धाम बना है, पूजे जिसको जगती सारी। नाम हिडिंबा दूजी रानी, घटोत्कच बेटा बलवानी। सुहृदय था भीम का पोता, श्री कृष्ण से की मनमानी। घुंघराले बालों के कारण बर्बरिक भी वो कहलाया। श्री कृष्ण ने चक्र चलाया, शीश धरा पर कट के आया। आगे की मैं बात बताऊं, सच्चा ही वृतांत सुनाऊं। नागलोक का राजबासक, उसका सच्चा हाल बताऊं। अमृत कुंड का था वो देवता, शिव के गले का हार वो बनता।
पार्वती मैया ने एक दिन खुश होकर के वर दिया था। सुंदर कन्या जन्मी प्यारी, अहिलवती वो राज दुलारी। रोज नियम से जल वो सींचे, शिव की भक्तन थी बड़ी प्यारी की बड़ी भारी। ताजा फूल वो चुन के लाती, शंकर जी के शीश चढ़ाती। ध्यान लगाकर पूजा करती, मंत्र मुग्ध हो महिमा गाती। शिव को अपना इष्ट बनाया, अंतर मन से उनको ध्याया। अखंड ज्योति है अपार माया, श्याम देव की परबल छाया। होनी होनहार बलवानी, कब होवेगी किसने जानी। आंधी चली प्रचंड वेग से, कुछ ना समझी वो दीवानी। पल में सारा बाग उजाड़ा, अहिला ने देखा वो नजारा। अंतर मन को आहत चिन्हा, गम का कारण बन गया सारा। रोज की भांति वो सुकुमारी, बासी फूल से भरी नगरी, बासी फूल से भरी गागरी जाकर शिव के शीश चढ़ाए। अनहोनी हो गई रे बावरी, बासी फूल चढ़ाए शिव पे, प्रकट हुई माँ गौरा क्षण में। मृत पति तुम पाओगी रे, शाप दिया था उसको पल में। घोर निराशा उस पे छाई, शिवजी की गुहार लगाई। पिता ने आके धीर बंधाया, माता को जा सब बतलाई। नागलोक में शोक था छाया, यह सब तो होनी ही माया। सखियां सारी शोक में डूबी, घर घर में मातम सा छाया। नागों ने विद्रोह जताया, राजा बासक ने समझाया। यह सब है भोले की माया, होगा वही उन्हीं का चाहा। एक समय की सच्ची घटना, ध्यान लगाकर भक्तों सुनना। खेल खेल में भीम बलि का दुर्योधन को जम के ढूंढना। मारे लाज के वो बौखलाया, मामा शकुनी ने समझाया। कूटनीति से उन दोनों ने भोज निमंत्रण उन्हें भिजाया। माता कुंती की आज्ञा ले चले वो पांचों भोजन करने। तृप्त हो चारों घर को आए, भीम तृप्त ना होने पावे। खीर खिलाई, जहर मिलाकर फेंक दिया दरिया में उठाकर। नागलोक में बहकर आया, अहिलवती ने मूर्छित पाया। मुझको मेरा पति मिला है, अहिलवती ने यह कह डाला। राजा बासक ने आकर के मुख में थोड़ा अमृत डाला। भीमसेन ने आंखें खोली, निज परिचय दे वाणी बोली। ऐसा क्या जो मुझे पिलाया, जिसने मेरी मूर्छा खोली। बासक अमृत कुंड दिखाए, पीने को मनवा ललचाए। आज्ञा ले जी भर के पिया, बाकी गौओं को पिलवाए। इसी वजह से संत जनों ने गौ का मूत्र शुद्ध बताया। अमृत जैसा दुग्ध पिलाए, माता का दर्जा है पाया। सारी बातें भीमसेन को बासक जी खुलकर बतलाए। अहिलवती से ब्याह रचाने भीम बलि से अरज लगाए। माँ आज्ञा बिन भीमसेन ने ब्याह की अर्जी को ठुकराया। अखंड ज्योति है अपार माया, श्यामदेव की परबल छाया। नारद भीम को खोजन आए, बासक सारी बात बताए। राजी करके भीमसेन को ब्याह कराकर वापस आए। पार्वती संग शिवजी आए, आकर यह आशीष दिया था, एक बलकारी बेटा होगा। चीर आयु का वर दिया था। नारद चले हस्तिनापुर को, कृष्ण मिले रास्ते में उनको। शीश झुकाकर नारद बोले, समझ सका न प्रभुवर तुमको। चतुर्भुज रूप में प्रभुवर आए, नारद जी से यह बतलाए। नागलोक जो तुम्हें न भेजू, अहिला कुंवारी ही रह जाए। कोख से बलधारी जन्मेगा, मेरा रूप चतुर्भुज लेगा। बलशाली व दानी होगा, जो मांगेगा वो दे देगा। मिटे पाप और अत्याचारी होगा वो कलयुग अवतारी। मेरे रूप की छवि धारेगा, होगा वो अतुलित बलधारी। चार दूत ले पति के संग में, चली अहिला रहने वन में। पंचवटी से जरा दूर पर, सुंदर फूल खिले उपवन में। अति सुहाना बना शिवाला, मंत्र मुग्ध सा करने वाला। कलकल करता झरना बहता, वहां पे जाके डेरा डाला। एक दिन घोरी राक्षसी आई, शिकार समझकर वो गुर्राई। अहिलवती ने दिया पछाड़ा, पल में उसको धूल चटाई। केश पकड़ तक उसको लाई, भीम के चरणों में लौटाई। भीमसेन ने दे दी माफी, उठ करके झट दौड़ लगाई। भीमसेन यूं बोले, अहिला माँ का जा दर्शन कर आऊं। बहुत समय से दूर रहा हूँ, संग में कुछ दिन रहकर आऊं। अहिलवती यूं कहे भीम से, होगी अब संतान तुम्हारी। बेटा हो या बेटी होवे, देख के जाना हे बलकारी। जल्दी से वो लौट के आए, वादा अहिला से कर जाए। शिव को कर प्रणाम, चला वो अहिलवती का मन मुरझाए।
ढूंढा नाम का राक्षस भारी, जाते देख भीम बलकारी, भीम रूप वो धर के आया। अहिला थी पतिव्रता नारी, मुख से चमका तेज निराला, नारी का सत खाए खाए उबाला। क्षण में प्रगटी अग्नि ज्वाला, दानव भस्म हुआ मतवाला। शिव की पूजा अर्चन करती, ऐसे ही दिन पूर्ण करती। पद चिन्ह भीम के साथ में रखती, धो धो कर माथे पर धरती। शुम की घड़ियां चलकर आई, प्रकट हुए श्याम श्याम यदुराई। जन्म समय बलवान हो गए, अहिला पल पल लेत बलाई। नारद बोले उस पल आकर, बर्बरिक तेरा नाम रहेगा, गुरु मंत्र दे आशीष दिना, कलयुग तेरे नाम रहेगा। बोले अहिला सुन तू मेरी, गुरु माता बनकर ना देरी। देव शक्ति धारी ये बालक, धन्य धन्य है कोक ये तेरी। दानी में अति दानी होगा, बलशाली महादानी होगा। शिव को साक्षी धर के बोलूं, दूजा ना बलवानी होगा। रूप चतुर्भुज धर के आया, श्री कृष्ण की सारी माया। अखंड ज्योति है अपार माया, श्याम देव की परबल छाया। बालक वन में खेल रचाए, गर्जन करे शेर एक भारी। पकड़ के गर्दन झट से बालक, पीठ शेर की करे सवारी। शेर शेरनी रोज ही आवे, क्रीड़ा करके खेल रचावे। सांझ ढले निज गुफा में जावे, बालक अहिला के संग आवे। बालक शिव का ध्यान लगावे, माता से जाकर बतलावे। मैंने देखा एक योगी को, देव देवता महिमा गावे। अहिलवती बोली खुश होकर, यही पास में है शिव शंकर। रोज नियम से ध्यान लगाओ, कृपा कर देंगे डमरूधर। एक शिकारी वन में आया, नाहर पे जब तीर चलाया। कूद पड़ा था बीच में, बालक निर्ही प्राणी आन बचाया। पकड़ शिकारी मुक्का मारा, गिरा धरा पर वो बेचारा। माता क्रोधित हुई, देखकर निर्बल को क्यों तूने मारा। क्षत्रिय धर्म की नीति सिखाई, निर्बल की करो सदा सहाय। वादा करके नहीं मुकराना, प्राण जाए पर वचन न जाए। अग्निदेव से अरज गुजारी, तीर कमान की इच्छा धारी। आसमान से धनुष आया, महिमा जिसकी थी बड़ी भारी। गल नहीं सकता, जल नहीं सकता, कभी निशान चूक न पाए। यही धनुष तुम धारण करना, अग्निदेव उसको बतलाए। विद्या सीखन खातिर दीन्हे, तब तक इन बाणों को धारो। असली बाण पास में शिव के, उनसे जाकर अरज गुजारो। नागलोक में अहिला आई, बर्बरी को साथ में लाई। नाना नानी से मिलवाकर अमृत का रसपान कराई। तीर कमान का भेद बताए, गुरु माता बन धनुष सिखाए। जैसी माता रीत सिखाए, बालक वैसा करता जाए। लिया निशाना तीर चलाया, पर्वत चूर चूर हो आया। राक्षस कोसासुर सुन आया, बालक हाथों जान गवाया। घोर तपस्या शिव की कीनी, शिव ने मनचाही कर दीनी। 3 बाण पाकर के शिव से मन इच्छा पूरी कर लीनी। 3 बाण है ये बलकारी, बोले शिव शंकर त्रिपुरारी। एक बाण से छेद सको तुम, एक मुहूर्त से सृष्टि सारी। बालक ने झट शीर झुकाया, त्रिलोकी का आशीष पाया। अखंड ज्योति है अपार माया, श्याम देव की परबल छाया। खंडकासुर था राक्षस भारी, कोसासुर का सूत बलकारी। सेना लेकर करी चढ़ाई, बांधे चारों पहरेदारी। बर्बरिक ने उन्हें छुड़ाया, दैत्य को फिर धूल चटाया। एक बाण से ही कर डाला, दानव की सेना का सफाया। फत्ता गुजर अहिला सन्मुख, हाथ जोड़कर जिद पे अड़ा था। सारी गौएं यही चराऊं, गौओं का भंडार बड़ा था। अहिलवती की आज्ञा लेकर गऊ चराए सारे दिन भर। बर्बरिक भी साथ में जाए, पिए दूध वो दोनों छक कर। डाकू भेष में भील थे आए, सारी गौएं घेर ले जाए। फत्ता गुजर घायल हो गया, गौओं को अब कौन बचाए। बर्बरिक ने तब ललकारा, एक बाण से किया सफाया। गौओं को वापस ले आया, फत्ता का मनवा हर्षाया। हरित ऋषि उस वन में आए पास, शिवालय यज्ञ रचाए। बर्बरिक पहरा देता था, फत्ता गुजर घी पहुँचाए। हाड़मार सोमासुर लाया, हो न सका पर उसका चाहा। एक बाण से बर्बरिक ने सेना के संग मार गिराया। नारद आकर ये बतलाए, कौरव पांडव युद्ध रचाए। कौरव सेना बहुत बड़ी थी, कौन करे पांडव की सहाय। 3 बाण की महिमा जानी, बालक तुम तो हो बलवानी। जाकर उनका साथ निभाओ, ना करना तुम आनाकानी। माता की आज्ञा सिर धारी, चला बर्बरिक बलकारी। मस्तक ऊपर तिलक लगा के, माता ने तब आरती उतारी। समर भूमि की राह बताई, माता ने फिर देई विदाई। सांझ ढले पर मिला जलाशय, जल को पीकर प्यास बुझाई। तीर सिरहाने धरकर सोया, शिव शंकर के ध्यान में खोया।
माता को प्रणाम किया, फिर घोर नींद में बालक सोया। अति उमंग था मन में छाया, महाभारत देखन वो आया। अखंड ज्योति है अपार माया, श्यामदेव की परवल छाया। दानी नाम की राक्षसी आई, वेश रूपसी का धर लाई। लगी रिझाने बर्बरी को, बालक को कुछ समझ न आई। ज्यों ही हाथ पकड़ना चाहा, उसने माँ का ध्यान लगाया। भाल तिलक से अग्नि प्रगटी, पल में उसको राख बनाया। 2 दिन शेष बचे थे, रण के बर्बरिक चलता ही जाए। विप्र मिला रस्ते में उसको, मन की सारी बात बताए। विप्र कहे सुनो ए बालक, काम नहीं ये तेरे वश में। हाथी घोड़े शस्त्र पालकी सजे खड़े हैं रणभूमि में। तेरी माता है बड़ी भोली, बात पते की ना वो बोली। जाओ युद्ध जीत कर आओ, 3 बाण दे तुझको बोली। बोले बर्बरिक ब्राह्मण से, माता ने दिन ही है शिक्षा। 1 बाण से रण में जीतू, ले लो चाहे मेरी परीक्षा। ब्राह्मण ने आदेश दिया था, पीपल का वृक्ष छेद दिया था। रूप चतुर्भुज धारण करके ब्राह्मण ने निज भेद दिया था। अपना रूप दिया बालक को, अपना नाम दिया पालक को। बलियों में बलि भूप रहोगे भगवान, बोले उस बालक को। कलिकाल के तुम अवतारे, घर घर में पूजेंगे सारे। हारे के साथी कहलाओ कहलाओ, निर्बल के बन जाओ सहारे। बालक बोला इसी रूप में, रोज नियम से दर्शन चाहूं। 11 के दिन दर्शन कीन्हा, 12 को भी दर्शन पाऊं। 12 के दिन नहाए धोकर चला ढूंढने वो मुरलीधर। कौरव दल में जाकर पूछे, कहाँ मिलेगा वो नटनागर। बोला एक सिपाही उसको, ढूंढो उसको आगे जाके। जिस रथ पे हनुमान की मूरत, मुरलीधर भी वहीं विराजे। जाकर उसने शीश नवाया, आने का कारण बतलाया। 1 बाण से रण जीतूंगा, उसने सारा भेद बताया। दान मांगती ये रणभूमि, बोले उससे कृष्ण मुरारी। 3 वीर हैं यहाँ बलकारी, मैं अर्जुन और तुम बलकारी। तीनों में जो सबसे दानी, आगे आवे वो ही प्राणी। शीश दान तो मैं ही दूंगा, बर्बरिक ने हटिया ठानी। रूप चतुर्भुज तुम दिखलाओ, रूप चतुर्भुज तब दिखलाए। बर्बरिक इच्छा जतलाए, युद्ध देखने की मंशा है, करो प्रभुवर कोई उपाय। शीश का दान दिया पल भर में, एक हाथ में लिए कटारी। देवों ने शंखनाद बजाया, फूलों की हुई बरखा भारी। देकर के अपनी परछाई, खम्भ शिखर पर शीश बिठाया। दिव्य ज्योति देकर के छलिया, शीश बिठा निज रथ पे आया। रणभूमि का बिगुल बजा और युद्ध भयंकर फिर छिड़ आया। अखंड ज्योति है अपार माया, श्याम देव की परवल छाया। विजय हुई पांडव की रण में, 5 पांडव खुशी मनाए। अपने बल का यशोगान कर, भीम बलि ज्यादा इतराए। गर्व ना घूमे गदा ये मेरी, अर्जुन के जो तीर न चलते। जीत न पाते हम महाभारत, रहते निज हाथों को मलते। धर्मराज ने बात बताई, कृष्ण की सारी माया भाई। कर्ता करने वाला वो ही, भीम को बात रास न आई। मैं नहीं मानू कृष्ण की माया, महाभारत बस मैंने जिताया। मेरी गदा ने रणभूमि में जाने कितना कहर बरपाया। एक बलि है यहाँ पे ऐसा, जिसने सारे रण को देखा। चलो फैसला उस पर छोड़े, पूछे उसने क्या क्या देखा। शीश के दानी ने बतलाया, ये सारी छलिए की माया। जो कुछ देखा उसने रण में, सच्चा सच्चा हाल सुनाया। संघारक थे बने मुरारी, लाश बिछाए चक्रधारी। काली खप्पर भर भर पीवे, मुंडों की माला गलधारी। प्रभुवर बने थे लीलाधारी, क्या समझेगा कोई अनाड़ी। शीश झुकाकर भीमसेन ने मन में सारी बात विचारी। अर्जुन बोले कहो कन्हैया, 2 लीला समझ न आई। एक युद्ध को देख रही है, दूजी ने ही रान मचाई। कृष्ण ने अर्जुन को बतलाया, मैंने ही ये युद्ध रचाया। अंत समय द्वापर का आया, आगे कलयुग की है छाया। आगे की है किसने जानी, यहाँ मरेंगे सब बलवानी। धीरज धर के हे बलवानी, कलयुग की तुम सुनो कहानी। मंद बुद्धि जन्मेगा प्राणी, वहाँ धर्म की होगी हानि। बल में क्षीण रहेंगे सारे, पाप नीति में चतुर सुजानी। उनकी रक्षा कौन करेगा, देव शक्ति ये शीश रहेगा। मेरा रूप देव अवतारी, भक्तों का कल्याण करेगा। कलयुग का अवतारी होगा, महादानी दातारी होगा। निज भक्तों को दंड बुलाए, देव बड़ा बलकारी होगा। ज्यों ज्यों कलयुग घोर पड़ेगा, श्याम देव का जोर बढ़ेगा। उसके संकट मिट जावेंगे, चरणों में जो शीश धरेगा। इसकी महिमा जो गाएगा, मुझको वो ही प्यारा होगा। सच्चे मन से ध्यान धरे जो
उस प्राणी का सहारा होगा। लीले घोड़े करे सवारी, देव यही साक्षी अवतारी। चंदन खुशबू बदन से आवे, महिमा इसकी होगी भारी। देव मुनिजन को बुलवाए, उनको सारी कथा सुनाए। लोहागढ़ जी को बुलवा के उनके हाथों शीश थमाए। लोहागढ़ जी ने ठीक समय में विधि विधान से पूजा करके रूपावती में छोड़ दिया था। चला शीश उस धार में बहके घाटू नगरी बहकर आया। एक जगह पर डेरा जमाया, आगे धर के ध्यान सुनो जी, खाटू वाले की सब माया। एक गाय रोजाना आवे, एक जगह पर ही रुक जावे। अपने आप ही उसके थन से दूध की धारा बहती जावे। चर्चा हो गई इसकी भारी, होए इकट्ठा जनता सारी। लगी खोदने उस भूमि को, पर्चा दिए देव बलकारी। सुनो ध्यान से जनता सारी, कलयुग का हूँ मैं अवतारी। मंदिर में स्थापित करवाओ, शीश की महिमा है बड़ी भारी। शीश बिठाया मंदिर माही, लगे पूजने लोग लुगाई। कलिकाल में सबने देखी, श्याम धनी की यह सकलाई। संवत 2057 शुक्ल 11 जेठ महीना। ज्योति मंगल पाठ श्याम का, हर्ष भगत ने पूरा कीना। अखंड पाठ की पूर्ण गाथा, सार रूप में जो भी गाता। श्यामदेव की कृपा से ही पूर्ण पाठ का फल वो पाता। शीश जहाँ पर बहकर आया, श्याम कुंड वो ही कहलाया। अखंड ज्योति है अपार माया, श्यामदेव की परबल छाया। श्यामदेव की ज्योत ले करेगा जो ये पाठ, श्याम धनी की कृपा से सदा रहेंगे ठाठ। तो भक्तजनों, यहाँ हमने मंगल पाठ को खत्म कर लिया है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये अच्छा लगा होगा। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय श्री श्याम।